बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन अचानक से मौसम में एक बार बड़ी तब्दीली। मौसम का सफ़र मौसम गर्मा से ख़िज़ां और मौसम सरमा की तरफ रवां दवां। अगले चंद रोज़ के दौरान पाकिस्तान भर का मौसम कैसा रहेगा, कौन से इलाकों में मज़ीद मगरबी सिलसिलों की एंट्री होगी, बारिश के इम्कान रहेंगे और कौन से इलाकों में मौसम मुसलसल खुश्क और गर्म ही रहेगा, बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। तो वेदर मौसम की हर खबर से अल्लाह बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। आपके ताउन का बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, महकमा मौसमियात और माहिरीन मौसमियात की ताज़ा तरीन आउटलुक के मुताबिक अगले चंद रोज़ के दौरान पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में मतला साफ़ रहेगा, जिसमें खसूसन जनूबी मैदानी और वस्ती इलाके शामिल हैं, जिसमें सुबह पंजाब के जनूबी इलाका जात, मुल्तान, डेरा गाजी खान, चोलिस्तान के इलाके शामिल हैं, जबकि कराची समेत सुबह सिंध के भी बेशतर इलाकों में मतला साफ़ मौसम खुश, दिन के वक्त अच्छी धूप, जबकि रात के वक्त नमी में इजाफा रहेगा। इस दौरान क्वेटा समेत सुबह बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में ठंड महसूस की जा सकेगी। मौसम काफ़ी चेंज हो जाएगा, पारा गिर जाएगा, जबकि गवादर, पसनी, उमाड़ा और मिकरान की सैली पट्टी के जो इलाके हैं बलूचिस्तान के, इनमें मौसम बदस्तूर खुश्क, टम्परेचर में कोई कमी के इम्कान मौजूद नहीं। जबकि नाजरीन, इस दौरान खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी इलाका जात, जिसमें DI खान के इलाके शामिल है, वस्ती इलाकों में वादी पेशावर के इलाके शामिल हैं, मौसम खुश्क रहेगा। लेकिन जो इंतहाई बलाई इलाका जाते हैं, नारायण कागान के जो इलाके हैं, इन इलाकों में टम्परेचर गिरेगा, मौसम यकसर तब्दील हो जाएगा, सर्दी बढ़ सकती है और इंतहाई बुलंद पहाड़ों पर बर्फ़बारी का सिलसिला भी जारी रह सकता है। हाज़िर होंगे नई रिपोर्ट के साथ, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।